किस जगह पे दर्द? ठीक है, लेटे सीधा लेटे, बिल्कुल सीधा लेटे, टांगे सीधी करें, जिसम ढीला छोड़ दें, बस जिसम ढीला छोड़ दें। चलें, उल्टे होकर लेटें, थोड़ा हाथ पीछे करें, मुंह को सीधा रखें, लंबा सांस अंदर लें, बाहर निकालें, फिर लंबा सांस अंदर लें, बाहर निकालें, फिर लंबा सांस अंदर लें, बाहर निकालें। उठें, साइड करवट दो के, साइड करवट दो के उठें, चेक करें। जी देखें, बेहतर हुआ है, ठीक हो जाएगा आपका, ऐसा ठीक होगा। बैठें, ढीला छोड़ दें, वो ठीक हो जाएंगे ऐसा।